तो भाई अगर जो आपकी भी कार डैमेज हो गई है तो आपको कुछ नहीं करना, आपको सीधा गैरेज में जाना है और उसको देखना है कहाँ से डैमेज हुई है, और उसको पार्किंग में लगा कर, ये ज़्यादा आगे पीछे हो रही है, उसको लगा कर पार्किंग में ये लगा दी। और अब इसे देखना है चारों साइड से भी कहाँ से डैमेज हो गई है ये। तो अब इसे रिपेयर करने की बारी है। तो कॉन्फ़िग नहीं, कॉन्फ़िग तो गलत हो गया, तो अब जाएंगे कॉन्फ़िग में, रिपेयर का ऑप्शन है, रिपेयर के ऑप्शन पर क्लिक करके ये रिपेयर हो जाएगी। चेक करो, देखो रिपेयर, ऑल कार इज़ रिपेयर। थैंक यू।